अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अच्छा हमको सिखा रही है। ये फंस गया सीएम। गजब बेइज्जती है। कोई तरीका है भीख मांगने का? अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। प्यारी समझ गई। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। नहीं, झूठ बोल रहा है। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। चुप, बिल्कुल चुप। चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ। चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। रोज आते हैं इस उम्मीद पे, आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। तुमसे ना हो पाएगा।